हलो दोस्तों आज की कहानी कवव और मोर जंगल में रहने वाला काला कवव न अपने रूप रंग से संतुष्ठ था और ना ही अपनी विरादरी से वह मोर जैसा सुंदर बनना चाहता था जब वह दूसरे कवव से मिलता तो कवव के रूप रंग की बुराई कर अपनी किस्मत को कोशता कि उसने कवव बनकर इस धरती पर क्यों जन्म लिया है साती कवव उससे समझाते कि जैसा रूप रंग मिला है उसके साथ संतुष्ठ रहो पर वह किसी की बात नहीं मानता और उनसे लड़ता एक दिन कवव को एक इस्थान पर बिखरे हुए धेर सारे मौरपंक दिखाई पड़े उसने सारे मौरपंक उठा कर अपनी पूछ में बान लिया और सोचने लगा कि अब वह भी मौर बन गया है और उसे कवव की बिरादरी छोड़कर मौरों की बिराद कोवा के पास गया और अकड़ कर बोला सरदार जैसा कि आप देखी रहे हो मैं अब मोर बन गया हूँ इसलिए आपको बताने आया हूँ कि मैं कोवो की विरादरी छोड़कर मोरों की विरादरी में जा रहा हूँ कोवो का सरदार उसकी इस गुस्ताखी पर चकित रह गया वा कुछ नहीं बोला बस उस कोवे को जाता हूँ देखता रहा कोवा मोरों के पास पहुचा या साबित करने के लिए कि वा भी मोर बन गया है वा उनके सामने अपनी पूछ दिखा दिखा कर घूमने लगा उसकी सोच थी कि वह मोरों से भी सुन्दर दिखाई दे रहा है इसलिए उसे देख मोर उसे अपनी बिरादरी में सामिल होना जरूर बुलाएंगे मोरों ने जब उसे मोर पंक अपनी पूछ में बान कर घूमते वे देखा तो उस पर खूब हसे फिर उन्होंने सोचा कि आज इस कववे का मोर बनने का भूत उतारते हैं उसके बाद उन्होंने मिलकर कववे की बहुत धुनाई की कववा जान बचा कर भागा और अपने समूग के सरदार के पास पहुँचा वह उन्होंसे बोला सरदार मोरो ने मुझे बहुत मारा है अब मैं उनके बीच कभी नहीं जाओंगा मैं यहीं अपनी विरादरी में रहूंगा कववे के सरदार को उसकी अकड याद थी वह सुचने लगा बहुत अकड रहा था तू अभी तेरी अकड भी उतारता हूं और समग भी सिखाता हूं उसने अपने साथियों को बुलाया और समने मिलकर उस कववे को मार मार कर अदमरा कर दिया कववे का सरदार बोला तुद जैसे कववे की हमारे समू को आशक्ता नहीं है भाग जा यहां से और कभी लोटकर मताना बेचारा कववा ना मोर की विरादरी में सामिल हो पाया ना अपनी विरादरी का रहा मरमत हुई सो अलग इस कहानी से हमें यही सीखने को मिलता है हमने जैसे रूप रंग के साथ जन्म लिया है जिस परिवार और परिवेश में जन्म लिया है उसका सम्मान करना चाहिए ऐसी मज़दार वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल सुरू टीवी को लाइक करें इसे सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ सेयर करें धन्यवाद